हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड योगा एक्सप्लोरर। दोस्तों, आजकल ठंड का मौसम चल रहा है और जाहिर सी बात है कि सर्दी जुकाम खांसी आजकल होती ही रहती है। और जुकाम ठीक हो जाए तो खांसी तो जल्दी से जाती ही नहीं है, बहुत ही तकलीफ देती है ये। तो इस समस्या से बचने के लिए आज मैं आपको एक बहुत ही लाभप्रद पाउडर बताने जा रही हूँ, जिससे आपका इम्यून सिस्टम भी मजबूत होगा और जल्दी से जुकाम खांसी की प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। और अगर हो भी जाए तो इससे बहुत ही जल्दी आपकी समस्या कंट्रोल में भी आ जाएगी। तो गाइस, पूरी जानकारी के लिए प्लीज़ मेरी वीडियो शुरू से आखिर तक देखें, नहीं तो कुछ भी स्किप हो गया तो नुस्खा अधूरा रह जाएगा और उसका पूरा बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। नुस्खे को कैसे बनाना है, कैसे लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, ये भी मैं अंत में आपको बताऊंगी। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे 100 ग्राम बादाम। दोस्तों, बादाम गर्म प्रकृति का होता है, इसलिए यह जाड़ों में बहुत ही लाभदायक है। बादाम में जिंक, विटामिन ई, पोटेशियम और मैग्नीशियम की प्रचुर मात्रा होती है। बादाम मोटापा कम करने में मदद करता है। यह दिल को मजबूती देता है और चेहरे पर भी चमक लाने का काम करता है। दोस्तों, इसके बाद इसमें हमको लेना है 100 ग्राम काजू। काजू में प्रोटीन प्रचुर मात्रा में होता है। इससे बाल और त्वचा चमकदार बनते हैं। यह शरीर में एनर्जी बनाए रखता है। यह कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल रखता है। इसमें आयरन की भी प्रचुर मात्रा होती है। अब इसके बाद आपको 100 ग्राम लेने हैं भुने चने। इनमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में होते हैं। इसके बाद आपको 50 ग्राम लेना है धनिया। दोस्तों, धनिया के भी अनेक फ़ायदे होते हैं। यह गैस से छुटकारा दिलाता है, पेशाब साफ करता है, त्वचा के लिए भी फायदेमंद है धनिया। फिर इसके बाद आपको 50 ग्राम लेनी है सौंफ। यह वात और पित्त को कंट्रोल करती है, हृदय और मस्तिष्क के लिए बहुत ही फायदेमंद है और भूख को भी बढ़ाती है। इसके बाद 25 ग्राम मुनक्का लेनी है। दोस्तों, मुनक्का में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, बीटा कैरोटीन, आयरन और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। इसके बाद 20 ग्राम लेनी है काली इलायची। दोस्तों, काली इलायची में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी और पोटेशियम की प्रचुर मात्रा होती है। यह सांस संबंधी बीमारियों को ठीक करती है। और आखिर में इसमें हम लेंगे 10 ग्राम दक्षिणी मिर्च। इसको दक्षिणी मिर्च भी कहा जाता है। दोस्तों, दक्षिणी मिर्च आँखों की रोशनी बढ़ाती है, सर्दी खांसी को ठीक करती है और सिर दर्द को भी ठीक करती है। दोस्तों, मुनक्का को छोड़कर आप इन सभी को कढ़ाई में थोड़ा घी डालकर अलग अलग भून लीजिए। अलग अलग भूनने से ये अच्छी तरह से भून जाएंगे। दोस्तों, इन सब को भूनकर ठंडा होने के लिए अलग रख दीजिए। और हाँ, काली इलायची का छिलका उतार दीजिए, उसके बीज ही यूज़ करने हैं। और आखिर में मुनक्का के भी बीज निकालकर इन सब को एक साथ मिक्सी में डालकर अच्छे से, बहुत अच्छे से इसका पाउडर बना लीजिए। और इस मिक्सचर में अगर आप चाहें तो बूरा भी मिला सकते हैं, इससे यह और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। दोस्तों, इस पाउडर को आप एक साफ़ सुथरे जार में भरकर रख लीजिए। यह 1 से 2 महीने आराम से चल सकता है। तो इस पाउडर को रात को सोते समय 1-1 चम्मच प्रतिदिन दूध या चाय से ले लीजिए। अगर दिन में कभी भी खांसी या जुकाम की प्रॉब्लम हो तो आप इसको दिन में भी ले सकते हैं। यह पाउडर बच्चों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। बच्चों को हल्की सी मात्रा कम करके आप उनको दे सकते हैं। दोस्तों, इस पाउडर से आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, सिर दर्द की समस्या दूर होगी, चेहरे पर चमक आएगी, आँखों की रोशनी बढ़ेगी, दिमाग तेज होगा
और हाँ, यह पाउडर साइनस की बीमारी में भी बहुत लाभदायक है। और दोस्तों, इसके साथ साथ आप योग करना कभी भी न छोड़ें। आप योग अवश्य कीजिए, और सर्दी जुकाम में और साइनस वगैरह में तो अनुलोम विलोम प्राणायाम सबसे ज़्यादा लाभप्रद है। और हाँ दोस्तों, सर्दियों में गुनगुना या गर्म पानी लीजिए, ठंडा पानी न लीजिए, तो आपको जल्दी से सर्दी जुकाम खांसी वगैरह की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिए। कुछ पूछना है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। और बस आज के लिए इतना ही। अब मैं चलती हूँ, अगली वीडियो मैं जल्दी ही लेके आऊँगी। ओके, नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू।